अल्लाह एक सवाल है, क्या तेरी मखलूक में कोई इतनी उम्र का आदमी होगा? क्योंकि मुझे कलमा लिखने में 1,40,000 साल लगे। अल्लाह, मैंने कलमा लिखा है 1,40,000 साल में। सवाल इतना सा है, क्या तेरी मखलूक में कोई इतनी उम्र का होगा जो जिंदगी में एक बार पढ़ ले? अल्लाह ने फरमाया, मेरे ए कलम मेरे आखिरी नबी होंगे, उनका उम्मती एक एक दिन में 70,000 मरतबा पढ़ेगा। ये O Allah, make the new crescent appear to us with goodness and faith and security and submission.